आज मेरी मम्मा ने मेरे साथ बहुत बुरा किया। तो हुआ ऐसे था कि मम्मा ने मुझे पैसे दिए थे, इतनी धूप में जाके मैंने अंगूर ले लिए जो कि मम्मा ने मंगाए थे। पीछे बचे 40 रुपए का मैंने गन्ने का जूस पी लिया और घर आके मम्मा ने मुझे पकड़ लिया, बोलने लगी कि इतना क्यों हंस रहा है, बाकी के 50 रुपए निकाल के मेरे हाथ पे रख दे। मैंने बिना डर के साथ मम्मा को अपनी वीडियो दिखा दी। फिर मम्मी ने गुस्से में बोला, मैं यहाँ पे घर के सारे काम करके मर जाती हूँ और तू अपनी माँ के लिए थोड़ा सा जूस नहीं ले आ सका। इसी बात के लिए मम्मा ने मुझे तो चावल ही नहीं खाने दिए, ऊपर से मेरी प्लेट लेके भाग गए। तो मैंने वही अंगूरों का ग्रेप्स मोजीतो बना दिया। कमेंट करके बताओ कि कल